देखती हूँ तुझे कौन ले जाएगा यहाँ से, यहीं सड़ जाएगा बेटा तू, समझ रहा है? ऐसा क्यों बोल रही हो रानी? मैं उन लोगों की दोस्ती छोड़ दिया हूँ। झूठ मत बोल राजू। तुमसे झूठ क्यों बोलूंगा रानी, क्यों बोलूंगा? अरे बाप रे, तुम लोग मुझे मरवाओगे यार। मुझे नहीं मालूम ये कहाँ से आया। तुझे नहीं छोड़ूंगी मैं। ये ले। अरे चुप गया। खत्म। मैं जिंदा हूँ मेरी जान। प्लीज लाइक द वीडियो।